भाई गन तो दिलावे। अरे भाई सामने एनिमी, मारो इसको यहाँ पे। Enemies ahead! मारो इसको, मारो। जल्दी बचाना यार, मरवाना मत यार कोई इसी तरह भी। रुक वहीं बैठ। अरे एनिमी यार, आओ कोई तो स्मोक करो, कुछ करो। इधर आगे दो एनिमी हैं। Enemies ahead! भाई मैं कवर दे रहा हूँ तो कर रिवाइव। भाई दो एनिमी हैं। बढ़िया बढ़िया, ऐसे टीम वर्क चाहिए अपने को। पक्का। कंपनसेटर किसके पास है? मीटर तो किसी के पास है। गाड़ी है, गाड़ी। बढ़िया। हेलो भैया। ना यार मैं तो चार पड़े चलो चार। जूम को खा लो वो। ये कौन सा मिशन है भाई? भाई है कब है आरपी? आज आ गए नए मिशन आ गए? मेरे भाई के पास है, उसकी दोस्ती नहीं बिल्कुल। मेरा तो 2 GB रैम वाला फोन है। गाड़ी गाड़ी गाड़ी। बढ़िया। रेटेक्स कार है, टेट चल मेरे को भी दे दो। अरे पड़ी हेड, फिर गया हेड उसको। दूसरी बार हेड खा गया। तो एनिमीज ऐड कर फिर। अरे यार इतने बंदे सामने, इतने बंदा Enemies बैठा है ahead! एक। अब बड़ी सी दिक्कत है। तेरे यार पूरे टैक्स अरे यहाँ पे यहाँ अब पे यहाँ पे Enemies यहाँ पे। ahead! देख लिया भाई। अरे हेड दिया मेरे को भी दिया। 2 खा के 1 दिया। अरे उसके इसकी एड किट खत्म कर दो, इतना मारो उसको। फिर रेस्ट देने चलेंगे उसको। हम जोन में ही हैं। बगी आई बगी आई बगी आई। रुक जा जा भाई। तू गन निकाल के रख, मैं मोड़ लो फेंकूंगा पूरियों में। अरे भाई फिर से चली दिया गई। यार। मैं हेल्थ भाई नहीं लगा रहा ना मैं। अरे अरे स्क्वाड नहीं आया वहाँ पे, देखो जरा। हेलमेट गया यार। नॉक हो गया। अब वहाँ पे मतलब 2 बंदे हैं। कुछ नहीं होता, उनको जोन में आना पड़ेगा, उनके एड की दिखा दो तुम। छोड़ना मत इनको, सारे एम एक करो। छोड़ तो उनको। भाई जोन को तो आना ही पड़ेगा। जोन में तो हाँ जोन में तो आना पड़ेगा ना, कहाँ जाएंगे बच के। एक शॉट मैंने भी दिया उसके दूसरे बंदे को। मेरे से 2 खाए उसने। वो बग्गी किधर गई है जो आई थी? स्क्वाड हाउस में गई। मेरे को लगा वो निकलने लगे हैं पीछे। अरे फिर वो निकल के गाड़ी लेके निकल गए। भाग गए, डरा दिया। अरे ये जा रहा है इधर। गए। चलो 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 चलो। बड़ा मजा आया, बड़ा मजा आया। उल्लू बनाया मेरे- बड़ा मजा आया। चलो। Let's go! अरे लैग हुई, इतनी गंदे में लैग हुई।
भाई जिसकी लैग हो रही है वो गाड़ी मत चलाओ। अरे मैं तो यार नंबर 4 की है, नंबर 2 चला रहा गाड़ी। इस कमरे में रोकी, जब रोकी। भाई स्क्वाड हाउस में चल। बंदे हैं स्क्वाड हाउस में। चलो आ जाओ फिर और बंदे हैं। लैग बड़ी हो रही है यार, कोई सामने चर्च वगैरह में बंदे हो सकते हैं। आई तो भून डाल। आई तो भून डालो उनको। भाई रुकने ही मत दो। अरे इसमें वेयर गाड़ी। भाई एक गाड़ी और आई। और अंदर लैग बहुत गंदे वाला। गाड़ी फटी ऊपर, गाड़ी फटी हुई ऊपर, फाइट हुई मतलब राइट में बैक। भाई किस यार रोक दे भाई। बंदे। अरे बंदे। भाई वो पीछे बंदे हैं, पीछे बंदे हैं, वो सामने हाउस में बंदे हैं यार, इधर मरेंगे। Enemies ahead! अरे पीछे भी गाड़ी खड़ी है यार। बंदा भी ले गया हमारा एक। भाई स्मोक पे इनको दिखे हुए हैं। भाई पीछे पीछे बंदे हैं पीछे भाई पक्का। गाड़ी खड़ी है, पीछे गाड़ी खड़ी है, पीछे गाड़ी खड़ी है यहाँ पे। इधर देखिए, इधर गाड़ी खड़ी है यहाँ पे। Enemies ahead! भाई मार्क लगा, मार्क लगा। गैस डॉक्टर। भाई मार्क तो लगा दे। enemy जिसको Enemies ahead! यहाँ पे भी Enemies है। ahead! enemy। अरे एनिमी यहाँ पे। भाई मेरे को पड़ी है। दो मारे, उसको मार दिया मैंने जिसने तेरे को मारा। रुक जा मैं फुल हेल्थ बूस्ट कर लूंगा। enemy। मार्क लगा, मार्क लगा। भाई पेड़ वाला एक तो मर गया। मैं शैक के काफी कौन पास से हूँ। कौन से शर्ट में। हेडशॉट। Enemies ahead! भाई बच गया है यार। एक हेड, एक शॉट हेड खा मेरा। के गया, मेरे से भी हेड खा के गया। एक शॉट और पड़ जाता वो क्लियर था। अरे गाड़ी पड़ी है यार यहाँ पे, गाड़ी मत भाई लगी बॉम्ब मेरी। देख वहां पहुंचता, वहां बॉम्ब देख पहुंचता। मेरे पास है नहीं ना, मैं तो पहुंचा देना था वहाँ पे। नॉक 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 नॉक। भाई मत जा। बॉम्ब फेंका वहां से साइड हो जा। अब कितना रह गया, एक रह गया, वो कहाँ है?
भाई बचा लियो क्लियर होने से। बढ़िया यार, बढ़िया, बहुत बढ़िया खेले तुम यार। ये अपना प्रो प्लेयर डाकू मीत। इधर आओ सभी मेरे पास। सबको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजो, आगे लाइक भी कर दो। मेरी स्क्रीन भी खुल गई, क्या बात है, मजा ही आ गया। मतलब पैसे मिलने के